पाकिस्तान पानी की शदीद कमी का शिकार है। IMF के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया के टॉप 3 वाटर स्ट्रेस कंट्रीज़ में शामिल है। अगर कालाबाग डैम बन जाता तो 6 मिलियन एकड़ फीट पानी स्टोर होता, जिससे सिंध और पंजाब की लाखों एकड़ ज़मीन आबाद होती और खेतीबाड़ी फिर से ज़िंदा हो जाती। दूसरा, बिजली का क्राइसिस। पाकिस्तान हर वक्त लोड शेडिंग और महंगी थर्मल पावर का बोझ बर्दाश्त कर रहा है। कालाबाग डैम 3600 मेगावाट सस्ती बिजली देता, जिसकी वजह से इंडस्ट्रीज़ चलती, जॉब्स बनती और मुल्क का कर्ज भी कम होता। तीसरा, फ्लड कंट्रोल। 2010 और 2022 के सैलाबी तबाहकारियों में पाकिस्तान को $45 बिलियन से ज़्यादा का नुकसान हुआ। एक्सपर्ट्स कहते हैं अगर कालाबाग डैम होता तो इन तबाहियों का बहुत हिस्सा रोका जा सकता था।